हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल चतुर्वेदी फार्मेसी में। मित्रों, आज हम आपको एक 100% हर्बल कफ सिरप के बारे में बताएंगे। आप ये देखें, इसका नाम है हनी मिस्ट सिरप। यह 100% हर्बल कफ सिरप है। यह आयुर्वेदिक प्रॉपर्टी की मेडिसिन है। यह स्मार्ट लेबोरेटरी द्वारा निर्मित है। आप इसके मेन इंग्रेडिएंट देखें। आप देखेंगे इसमें हनी है, तुलसी और सुनेथी, मुलेठी, बनास्फा, पुदीना और पीपली, यह इसके प्रमुख इंग्रेडिएंट हैं। यह 100% हर्बल है और अल्कोहल फ्री है। यह अल्कोहल फ्री प्रोडक्ट है जिसका प्रयोग आप किसी भी प्रकार के कफ खांसी में कर सकते हैं। गले में खराश है, कफ जम गया है, इसमें आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। यह 100% हर्बल प्रोडक्ट है। इसलिए ये बहुत ही अच्छी